आज हमारी कंस्ट्रक्शन सीरीज़ का है डे 5 और इस सीरीज़ में हम आपको फाउंडेशन से लेकर फिनिशिंग तक हर चीज़ की डिटेल्स देंगे। जैसा कि कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि फाउंडेशन में हमारा जो सा वो 13 तक के रद्दे लग चुके थे। 13 के बाद अब वहाँ पे हमारे जो सा ऊपर 9 इंच की चौड़ाई के जो सा ना रद्दे लगना शुरू हो गए हैं और सामने आप दीवार देखें तो वो हमारी 3-4 फुट की दीवार खड़ी हो गई है। सेम इसी तरह ये दीवार ऊपर आकर रोड के बराबर तक आएगी और उसके बाद जो सा ना वो उसके अंदर बढ़ाई वगैरह करके और उसके ऊपर जाना वो ग्राउंड फ्लोर की फ्लोरिंग वगैरह स्टार्ट होगी। कल की वीडियो में मैं इंशाल्लाह ताला आपको जो है वो ईंटों का फ़र्क बताऊंगा कि ईंटें किस किस तरह की होती हैं और हम लोगों ने कौन सी ईंट जो है वो कहाँ पे किस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया। इस चीज़ की डिटेल जानने के लिए हमारे पेज को जो है वो फॉलो करें।